आज हम जा रहे हैं अपने गांव छोटे छोटे प्यारे प्यारे ट्विंस बेबी से मिलने के लिए। हम उन्हें पहली बार देखने जा रहे हैं, इसके लिए हम बहुत एक्साइटेड हैं। देखो ऋतिक अपनी एक्टिवा की सफाई कर रहा है। हम एक्टिवा पर ही जाएंगे। गांव अम्बाला कैंट से 20-22 किलोमीटर की दूरी पर है। कितना एक्साइटेड है जाने के लिए। ये भी मेरे साथ जाएगा। अभी थोड़ा आगे पीछे से आ जाएगा। स्पाइस भी करके उसकी देखो स्पाइस भी जा रहा है, स्वागत कर रही है। थोड़ा आगे जाके चलते हैं। अब हमारी यात्रा स्टार्ट हो गई है। अब हम यहाँ से मंडी के रास्ते को पार करते हुए जा रहे हैं। सूरजमुखी और दोनों कितना अच्छा हो रखा है। चारों तरफ आप देख सकते हैं के बाद अच्छा आकाश और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। बहुत आनंद आ रहा है। बहुत देखो हम जा रहे हैं सड़क पर, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है क्योंकि सवेरे का समय है। तो इसलिए और ये देखो साइकिल वाले भाई साहब जा रहे हैं। मतलब एक का दुक्का लोग सड़क पर नज़र आ रहे हैं। ये पास में पार्क है लेफ्ट साइड में, आप देख सकते हैं। यहाँ पर थोड़ी देर के रुके क्योंकि यहाँ पे झटका लगा था। इसके एक्टिवा का स्टैंड पत्थर में लगा चल पड़े। चले जाएंगे। पार करके दोबारा एक्टिवा स्टार्ट की है। इसको किक मारनी पड़ती है हर बार। इसको स्टैंड पे खड़ा कर दीजिए। से 12-24 किलोमीटर रह गया है। 24 किलोमीटर हमारा 24 किलोमीटर यहाँ से। कुछ ही देर में सब प्यारे पहुँच गए अम्बाला छावनी। वेलकम अम्बाला कैंट।
कर गए हैं ये अम्बाला छावनी का बढ़ रहा हूँ ये अम्बाला छावनी ट्रक रुकी पे आते रहो। मैं करना मोल लगा लूँ ना, 1 मिनट रुक जा। ये अम्बाला छावनी का एरिया है, देखिए कितना क्लियर है। यहाँ पर फौजियों की छावनी है और यहाँ का देखिए क्लियर है, ये देखिए साफ सफाई है, कितना अच्छा लगता है। है तीन तुम्हारा करके आराम से करना। स्लो करके करना है आलू क्या देखो ड्राइव चलो जय करो डांस करके ये देखो हेलो ये देखो baby. Hi, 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 hi. क्यों रोया क्यों रोया गंदा बाबू? हाँ गंदा बन गया। गोदी चुको उसको गोदी है ना। ये देखिए तो कहते नहीं मेरे को है ना। ओए ओए ये देखो सोने सोने काकी दोनों काकी जिसको मिलने आए हैं हम। ये देखो ये है मिस्टर ऋतिक, ये है सृष्टि, ये ड्रामेबाज है ना। ये रो रो के डराती है हाँ है ना। जाओ ना
कस्टमर? ये कस्टमर हाँ कौन है? ये 40 हाँ अच्छा टिबड़े की। अच्छा ठीक है भाई, तेरे कम में उसका दर्द ठीक कर देता है। हाँ अरवा भी और नहीं है मनोज नहीं है कोई यहाँ। आ रहा मनोज और कह रहा था कभी मनोज का आया था जब मेरा फोन कर क्या मैं जाऊँगा कहा उनको कहा मम्मी ने हाँ Kelita. Así. Ani de. Maka देंगे. कहने ही रहने दे. लिख लिया. así है. जब नहीं बेचेंगे फिर क्या करेंगे? और ना सब्जियों का तो बात है। और हम आपको अपनी फैमिली से मिलाते हैं। ये है हमारे भतीजा साहब, ये है मुकुल जी, हेलो करो। और ये इनकी वाइफ है और ये हमारी भाभी जी हैं और ये हमारे भतीजा पीट करके चले गए और ये हैं उनसे बड़े वाले। और वो कहाँ गए हमारे भाई साहब? वो उधर खड़े। भाई हेलो करो। ये सब यूट्यूब पर जाएंगे। देखिए देखिए भाई साहब इधर दिखाइए, अपना चेहरा दिखाइए। वो देख छुप गए बिल्कुल। अब ये बाहर आए हैं इनके लिए। बताओ कौन? और ये हमारे भतीजा जी हैं और ये हमारे छोटे वाले भतीजा ये है। और ये मुकुल जी की वाइफ उधर गई है वो अंदर किचन में खाना बनाने के लिए। और ये हमारे बड़े भाई साहब हैं। आवेगा? अच्छा रानू ओके बाय। अच्छा अच्छा अंजलि ओके बाय। इधर देख का अच्छी उठा देगा। बीच में कटवा दिया। बढ़िया। और बस मैं राजपुरा और बस तुम्हें पता कहाँ पे फुर्सत में लगती है जहाँ बंदर आने लग जाए। बस वहाँ भी आपकी हुआ बस उधर कुछ वगैरह नहीं जाके आया था। और बाल बच्चे ठीक ठाक है सब। चलो कितने बच्चे तेरे पास है? क्या कर रहे हो? अच्छा बात क्या है? पानी
सृष्टि, सृष्टि, ऋत्विक, सृष्टि, सृष्टि, ओए ऋत्विक, ओए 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 भी क्या करे दोनों बाबू बाबू हाँ ओए ओए जा रही हैं, एक रात रह के अब हम वापस अपने घर की तरफ जा रहे हैं। तो सबसे मिली और सबसे मिली, छोटे छोटे बच्चों से मिली और बहुत आनंद आया। सबके साथ मिलकर बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इधर छोटे भाई साहब से उधर मिली, बड़े भाई साहब से इधर मिली, बच्चों से मिली, छोटे छोटे बच्चों से मिली, जैसे हमारे जो भतीजा बड़े वाले भाई साहब ने बर्थडे की उनकी मिसेज बागी थे, सबने मिलकर खूब आनंद के अपनी बातें शेयर की, बहुत अच्छा लगा सबसे। और अब हम अपने घर जा रहे हैं वापस, जहाँ से हम कल आए थे। और तो ऐसे अच्छा किसकी बस है, किसकी किन्नो क्या करा? अच्छा ये बस किसकी बस है? ओए वो तो रोज पूछा, वो भैया नहीं आए, पूछा जाते रहेगा वो बराबर वाले, वो नहीं आए जो इधर बैठता, जो इधर बैठता नहीं आया। अब फिर हम यहाँ से चलती है और इसने की तुम्हारी इसमें एक्टिव स्टार्ट होने में टाइम लगे थे। ले ले कर कि नहीं
कुछ आगे मिला उससे ज़्यादा
जाकर फिर मॉनिटर पर निकल जाएंगे, पीछे आगे चल जाएंगे। सीधा आगे रास्ता है कहाँ? आगे रास्ता है कहाँ?
अभी यहाँ पर हमारी एक्टिवा का तेल ख़त्म हो गया। अब ये मिस्टर रफी इसमें बोतल पड़ी है, बोतल निकाल के इसमें तेल डाल दें। अब जा रहे हैं कालका चौक की तरफ। कालका चौक थोड़ी अपने पेट्रोल पंप है जहाँ से हम इसके अंदर एक्टिवा में तेल डलवाएंगे। ये लोग हम पहुँच गए हैं कालका चौक पर। ये आप देख लीजिए कालका चौक का बस स्टैंड है जहाँ पे सवारियाँ बस के इंतजार में खड़ी हैं। इधर से अंदर से ओके। ये हम पेट्रोल पंप की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर मंच के ऊपर से ग्रंथ निकले थे। यहाँ पर लोग रास्ता किनारे अपनी रोजी रोटी के लिए झाड़ू बना रहे हैं, जिसे बाहर बेच कर ये अपनी रोजी रोटी कमाते हैं। अब हम पहुंच गए हैं पेट्रोल पंप। देखते हैं जहाँ से हमने अपनी एक्टिवा में तेल डलवाना है। यहाँ पे बोतल में तेल नहीं डालते, यहाँ डालते हैं सिर्फ उसमें एक्टिवा में टैंकी में तेल डालते हैं यहाँ पे। क्या जानना
ये हम पेट्रोल पंप पे अभी लाइन में खड़े हुए तेल डलवाने के लिए एक्टिवा में। यहाँ से हमने 100 रुपये का तेल डलवाना है, जो अभी हमारी यात्रा के लिए ये हमारी यात्रा के लिए काफ़ी रहेगा। अब यहाँ से हमारी आगे की तरफ स्टार्ट होगी। तेल डलवा के हम चलते हैं। जा रहे हैं सब्बू पैरी की तरफ।
क्रॉस कर चुके हैं और अभी यहाँ से सीधे इधर आ चुके हैं। देखो गुरुद्वारा बना हुआ चद्दर पापी नानक का। यह मंडी में क्रॉस कर गए हैं। ये देख, इस तरह फाइनली हम अपने घर पहुंचने वाले हैं और अब हम पहुंच गए सुंदर हवेली। और ये सुंदर हवेली का रास्ता क्रॉस करके हम अपने घर की तरफ चले। ऐसे हमारी 24 घंटे की यात्रा कंप्लीट हो जाएगी, जो हमारे लिए बहुत शुभ रही, मंगलमय रही। हम सुंदर हवेली क्रॉस करें। ये देखो यहाँ पे काम कर रहे हैं। ये लोग हम यहाँ पे चल जाते हैं क्योंकि आगे का रास्ता अब यहाँ से हम चलते हैं पैदल।